हाय एवरीवन, मैं हूं ज्योति खत्री और आपका स्वागत है समाया लिविंग हिंदी यूट्यूब चैनल पर। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं एक बेहतरीन टेक्निक जिसे आपको डेली 3 मिनट तक करना है। और अगर आपको अस्थमा है या खांसी है, किसी भी तरह की खांसी है, तो उसमें बहुत लाभ मिलेगा आपको। अगर आपको इस वीडियो को इंग्लिश में देखना है तो आप हमारे इंग्लिश चैनल समाया लिविंग को सब्सक्राइब कीजिए। मैं वीडियो और चैनल लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वहाँ पर जाके आप सब्सक्राइब कीजिए। तो आइए चलिए देखते हैं इसको कैसे करें। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो? मैं आशा करती हूँ आपको ये वीडियो बहुत ही पसंद आई होगी। आपने लाइक ऑलरेडी कर दिया होगा और इस वीडियो को शेयर कीजिए जितना हो सकता है उतना। अगर आपके कोई सुझाव है, मैसेज है, तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट्स में लिखकर हम तक पहुँचा सकते हैं। मैं मिलती हूँ आपको अगली वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, मुस्कुराते रहिए। टेक केयर, बाय।